सकते हैं ये पानी कैसे बह रहा है। ये पानी है, ये एक कॉमन सा पानी है जो हम अपने घरों में पीने के लिए उपयोग में लेते हैं। मैं कुदरत का एक ऐसा अद्भुत नज़ारा है ये, जिसे मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। और देखिए इसमें आग तक लग जाती है। ये देखिए, आप देख सकते हैं अपनी आंखों से। महज एक ये पानी है, बट इसमें अगर आप हाथ लगाओगे तो आपका हाथ जल जाएगा। देख सकते हैं आप, ये आग देखिए कितनी है उसके अंदर। और इतना गर्म है जैसे कोई राड डाल के, आयरन राड डाल के गर्म किया जाता है, या गैस पे हम गर्म पानी करते हैं। ये खुदा की कुदरत है जो अल्लाह ने ये हम बंदों को इस दुनिया में पेश किया है हमारे लिए, हमारे नसीब से। देख सकते हैं आप आग। और तो और देखिए, कागज़ तक जल जाता है उसमें लगाने पर। ये देखिए आग लग गई है कागज़ में। ये देख सकते हैं आप, कितना हसीन और कितना सुहाना मंजर है, वो भी सर्दी के इस सीज़न में। इतना शानदार लग रहा है। आपने पहले कभी ये देखा नहीं होगा ऐसा ओरिजिनल। देख सकते हैं आप कट